मरने से पहले ये 3 सुपर बाइक्स देख लो, वरना फिर बाद में ढूंढते रह जाओगे और लास्ट वाली को देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। अरे बाबा, अरे बाबा। लेकिन उससे पहले अगर तुम पापा की परी हो तो लाइक करो, और अगर तुम पापा के मर्द बच्चे हो तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर दो। अगर नहीं किया तो पक्का तुम कुछ और ही हो। नंबर 1 ये है सुजुकी हायाबुसा, जो बाइक फुली मॉडिफाइड है और रात में तो और भी ज्यादा प्यारी लगती है। नंबर 2 ये है डार्क कस्टम मोटरसाइकिल्स, जो भाई साहब दिखने में तो बहुत ज्यादा प्यारी है, लेकिन भाई ये बहुत ज्यादा महंगी आती है, इसे खरीदते खरीदते चड्डी तक बिक जाएगी। नंबर 3 तो आखिर में आती है ये सबसे डेंजरस बाइक, जो भाई रियल में आग उगलती है, जो इसे बहुत खतरनाक सुपर बाइक बनाती है। तो तीनों में से कौन सी बाइक सबसे डेंजरस बाइक लगी, कमेंट करें।